अगर आपको कभी पेड़ में से ऐसी आंख दिखाई दे तो उसे अंदर फंसा हुआ समझकर बाहर निकालने की गलती कभी मत करना। दरअसल जब एक मादा हॉर्नबिल अंडे देने के लिए घोंसले में जाती है तो पीछे से नर हॉर्नबिल घोंसले के प्रवेश द्वार को मिट्टी और गोबर से पूरी तरह बंद कर देता है। केवल एक छोटी सी दरार छोड़ देता है खाना देने के लिए। यह प्रक्रिया तब तक चलती है जब तक चूजे उड़ने लायक नहीं हो जाते। तब तक नर हॉर्नबिल अपनी पूरी जिम्मेदारी के साथ उन्हें खाना देता रहता है। जब चूजे उड़ने लायक हो जाते हैं तो माँ मिट्टी की दीवार को तोड़कर सभी एक साथ उड़ जाते हैं।